क्या हाल है दोस्तों। इलेक्ट्रॉनिक 13 में आपका स्वागत है। ये हमारे पास MI3S है जिसका चार्जिंग जैक ख़राब हो गया। अब हम इसमें चार्जिंग जैक नया लगा कर दिखाएंगे बिल्कुल आसान तरीके से। पत्ता भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन पत्ते में कई बारी कॉपी पत्ता होगा, जो ओरिजिनल होता है उसका बहुत फ़ायदा है चार्जिंग जैक लगाने का। उसमें अपना माइक वगैरह में कोई दिक्कत नहीं आती। ये हम यहाँ अच्छी तरह सोल्डरिंग कर देंगे, प्रिंटों के ऊपर कर देंगे ताकि हमारे प्रिंट है जो अच्छी तरह साफ़ हो जाए। ये देख सकते हैं। इसके लिए हम चेक करा देते हैं आपको। ये देख सकते हैं, ये हमारे प्रिंट है जो सारे अलग हो चुके हैं। अब हम ये जो हमारा चार्जिंग जैक है इसको हम सोल्डरिंग कर देंगे। यहाँ एक बार आपको अच्छी तरह दिखा देते हैं ना। ये हमने चार्जिंग जैक के ऊपर हम सोल्डरिंग ऐसे करना है। ये सबसे पहले आप ये जो इसके अंदर बीच वाला होता है इसे अच्छी तरह सोल्डरिंग करें ताकि हमारे जैक की जो मजबूती है वो बन जाए। आपको जूम करके दिखा देते हैं। ये देख सकते हैं, जूम कर दिया। यहाँ सोल्डरिंग करेंगे सबसे पहले, ये देखें, ताकि हमारा जैक जो कभी पुट्ठा वगैरह भी लग जाए तो हमारा जैक निकल ना पाए इसके अंदर से। यहाँ से इसका जो मजबूती है वो प्रॉपर हो जाएगी। जैक हमारा हिलेगा नहीं। चिमटी के साथ पकड़ कर इसे अच्छी तरह यहाँ सोल्डरिंग कर दें। ये देख सकते हैं, ये हमने कंप्लीट कर दिया। अब इस जैक पर मजबूती हो जाएगी। इसके ऊपर थोड़ी सी सोल्डरिंग और कर देंगे। ये देख सकते हैं, इसके ऊपर सोल्डरिंग हो चुकी है। अब हम इसके जो पीछे प्रिंट होते हैं इनके ऊपर सोल्डरिंग करेंगे। ये देख सकते हैं, इसके ऊपर सोल्डरिंग करने के लिए हम बिल्कुल आराम से सोल्डरिंग हो जाएगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है भाई, क्योंकि हम मोबाइल से वीडियो बना रहे हैं इस करके। ये हो चुकी है सोल्डरिंग। अब हम इसके जो जैक है वो SMD के साथ अब हम जूम को कम कर देंगे। अब हम जैक को जो पत्ते के ऊपर रख देंगे और हमारी SMD की हीट को रखेंगे हम 250 के ऊपर। एयर को 0 पर ही रखें ताकि हमारा जैक इधर उधर ना हो जाए। मतलब 250 के ऊपर हीट रखनी है, इसके साथ हमारा जैक जलेगा नहीं। ये हमने अब आपको जूम करके दिखा देते हैं। ये देखिए, इसके साथ आपको जूम करके जैक को चेक करा देंगे। इसकी हीट का हमने कर दिया, एयर हमने बिल्कुल ही लो रखी है ताकि हमारा जैक का जो वो 0 पर रखिए, जले ना। ये देख सकते हैं, इसके ऊपर हम चिमटे को रख देंगे थोड़ी सी देर ताकि इसके साथ ये ठंडा हो जाए। थोड़ी सी देर आप चिमटे को ऐसे पकड़ दें, जब ये उठा लेते हैं तो हमारा जैक हिल जाएगा। ये देखें, हमारा जैक का जो प्रॉपर लग चुका है, प्रॉपर फिटिंग हो चुकी है इसकी चार्जिंग जैक की। ये देख सकते हैं, हम दिखा देते हैं आपको पूरी हीट करके। ये देखें, जूम कर कर, ये देखें। अब आपने एक छोटा सा काम करना है, इसके जो पीछे है यहाँ सोल्डरिंग कर देनी है आपने। यहाँ अपनी सोल्डरिंग कर देनी है, आपको दिखा देते हैं। थोड़ी सी पेस्ट लगाकर हल्की सी इसके ऊपर सोल्डरिंग कर देनी है बस। आपने
ताकि कोई भी प्रिंट, अगर आप पहली बारी भी किसी मोबाइल का जैक लगा रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसे अच्छी तरह साफ़ कर लें काबिए को। अगर पहली बारी जैक लगा रहे हो तो सोल्डरिंग इधर उधर किसी प्रिंट के साथ भी नहीं लगेगा। पूरा बिल्कुल ही आसान तरीके से चार्जिंग जैक को लगा देंगे। अब हमने सोल्डरिंग कर दी, हमारा जैक का जो प्रॉपर लग चुका है, सारे प्रिंट लग चुके हैं। अब हम आपको चेक करा कर दिखा देंगे। अब हमारे मोबाइल में लगा कर पत्ते को चेक करा देंगे अच्छी तरह आपको। ये हमने जूम कम कर देते हैं हम। इसके साथ हमारा जैक का जो ओरिजिनल पत्ते में चार्जिंग जैक जैक कॉपी भी हो, हमने थोड़े बहुत जैक के साथ खर्चा बच जाता है। जैसे कि पत्ता डालेंगे थोड़े बहुत कम पैसे बचते हैं, बाकी कस्टमर से आप पत्ते के मांग लेते हैं। ऐसे चार्जिंग जैक में चलो चार्जिंग जैक का जो वो प्रॉपर लग चुका है, ये देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं आप। ये हमारा चार्जिंग जैक शो कर रहा है, ये देख सकते हैं। हम दोबारा भी चेक करा देते हैं आपको, ये देख सकते हैं, उतार के चेक करा देते हैं। हमारे इलेक्ट्रॉनिक 13 को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारी नया वीडियो जल्द मिल सके। धन्यवाद सर।